लोग भीग जाएगा ना। नहीं नहीं ये रहने तो अभी धीरे हो गया वो बैठे हैं ना, वो लोग भीग जाएगा इसलिए। अरे लास्ट स्टॉप है ये कसारा वाला।
कसारा नाही. हां मुंबईला गेलो होतो ना. काय बोलतो? नाही ना नवीनच ठेवा. हां ना 50-55 करून जाते तसं. फाइनली गाइस कसारा पहुंच गया। बहुत टाइम लग गया ठाणे से आने के लिए, बहुत लंबा है बट व्यू बहुत ही अच्छा है। ट्रेन रनिंग के साथ आप लोग को नेचर का ब्लॉग दिखाया, तो आप लोग कमेंट में करना कैसा व्यू लगा। अभी मैं कसारा पे दूसरा एक ब्लॉगिंग टाइप से व्यू करने के लिए कोशिश करता हूँ। फिर देखता अभी यहाँ पे ट्रेन इतना रनिंग नहीं होता है। अभी बहुत टाइम बाद एक ट्रेन मेरे को मिला कसारा के लिए, बहुत वेट करना पड़ा। फिर बहुत टाइम बाद आके यहाँ पे मतलब पहुँचा। फिर अभी ये ट्रेन स्टैंड है, ये निकलेगा CST या कहाँ पे निकलेगा मेरे को देखना पड़ेगा। हाँ CST के लिए ट्रेन निकलेगा। अभी मैं यही ट्रेन पे रिटर्न जाना पड़ेगा, लेकिन उसके पहले एक ब्लॉग बना के आप लोग को दिखाता हूँ। तो ब्लॉग देखने के लिए आप लोग थोड़ा बहुत वेट करो। तब तक के लिए बाय।